आ जा रहे हैं भाई हम खेत में घूमन। देख रहे हैं कोई रोज कोई जंगली जानवर। काल आया था, एक रोज था फिर आता हो रहा है। देखो खेत में लगता पुराना मीनू पप्पी की। जनवरी का महीना 2024, 18 जनवरी। धूप निकली नहीं आज। आज धुंध है, हवा चल रही ठंडी ठंडी। खेता में चल रहे हैं, कच्ची गमी है, कच्ची सड़कें हैं। कणक बढ़ोतरी की ओर चल रही हैं दिन पर दिन। कोई सुनसान है, कोई नहीं खेतों में, ठंड में आया हुआ किसान। कोई किसान नहीं, कोई जिम्मेदार नहीं हैगा। देखो जी पर साधन चलते हुए दिखाई दे रहे हैं रोड पे। एक आपको मैं बेरी का पेड़ दिखाऊंगा। ये मेरे जन्म से पहले का ही है, 25 साल से ऊपर, 25 साल प्लस है। वो देखो सामने, वो मैं जब मैं यहाँ घूमने आता था तो मैं शुरू से देख रहा हूँ, बचपन से ही इसको। यहाँ पे एक रोज आ रहा है, ही रोज जिसको नीलगाय बोलते हैं खेत में। उससे काफ़ी जिम्मेदार जो खेत के किसान हैं उससे परेशान हो रहे हैं। वो कणक को खा जाता है, सब्जियों को खा जाता है। यहाँ सोता है वो। यहाँ उन्हें अपनी ड्रॉपिंग भी की हुई है, उसकी ये सबूत के तौर पर है। ये देखो इसकी ड्रॉपिंग। ये यहाँ ये देखो बेरी बहुत पुरानी है ये। मैं घर पे पड़ा हुआ था तो लाइट तो है नहीं थी। मैं चलो खेत में चलते हैं। चूल्हे के आगे बैठे थे 10 मिनट। मैं बैठे बैठे भी ठंड लगेगी, चलो एक गेड़ा दे आते हैं खेत की तरफ। देखो आवाज़ सुनो भाई, सुनसान शांत। यहाँ पर कोई जंगली जीव तो है नहीं है, वैसे ही आवाजावी की आवाज़ आ रही दूर। वो सड़क है, वो सड़क गई जी दिल्ली की तरफ।